एचएएल यानी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के वैज्ञानिक एक ऐसी तकनीक विकसित करने जा रहे हैं जिसे अब तक की सबसे जटिल हेलीकॉप्टर टेक्नोलॉजी माना जाता है, जिसे केवल अमेरिका ही विकसित कर पाया है। रूस और चीन ने भी कोशिश की थी, लेकिन अब उनको यह अपना प्रोजेक्ट बीच में ही बंद करना पड़ गया। ऐसे में अगर भारत इस टेक्नोलॉजी को विकसित कर लेता है तो यह भारत के लिए सबसे बड़े गर्व की बात होगी। हम बात कर रहे हैं टिल्ट रोटर टेक्नोलॉजी एयरक्राफ्ट के बारे में। वर्तमान समय में एचएएल के वैज्ञानिक मीडियम लेफ्ट कैटेगरी के इंडियन मल्टी रोल हेलीकॉप्टर यानी कि IMRH और भारतीय नौसेना के लिए डेक बेस मल्टी रोल हेलीकॉप्टर यानी DMRH के निर्माण में लगे हुए हैं। ऐसी ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब